सब्सक्राइब कीजिए टेकी जयमीन को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Audio Jungle. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयमीन। आप देख रहे हैं टेकी जयमीन। दोस्तों, आज मैं एक अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ जो है छोटा सा ही अनबॉक्सिंग है, जो है रियलमी की तरफ से आने वाला ये रियलमी बड्स। 1 महीना ही हुआ है, ज़्यादा कुछ नहीं हुआ है। पर जो रियलमी का जो फैन मीटअप था मुंबई में और बेंगलोर में, वहाँ पे मेरा सिलेक्शन हुआ था। वहाँ से जब हमने ये इवेंट में भाग लिया था, तो वहाँ पे हमने ये सबको ईयरफोन ही गिफ्ट किया था। पर उसकी जो सेलिंग है वो आज जो दिसंबर के महीने में शुरू हो चुकी थी, 3 तारीख या 5 तारीख से शुरू हो चुकी थी इसकी सेलिंग। तो 500 रुपये की प्राइस में आपको बहुत ही अच्छे आपको ईयरफोन आपको मिल जाते हैं। जो ऑलराउंडर्स, वो बहुत सारी कंपनी आपको जो ऑफर कर रही है ईयरफोन, उससे ज़्यादा आपको ये अच्छे ईयरफोन आपको मिल जाते हैं। तो मैं इस वीडियो में इसी के बारे में बताना चाहूँगा और इसकी अनबॉक्सिंग करना चाहूँगा। ये छोटा सा ही अनबॉक्सिंग है, मैंने खुद पर्सनली मैंने यूज़ किए गए हैं, पर वो मैं बताना चाहूँगा इसका ओपिनियन कि कैसा है आपको ये रहा है अभी तक का ये ईयरबड्स। तो देखते हैं। ये ऑफिशियल हम बताना चाहूँगा कि ये आपको वन प्लस के 6 जो ईयरबड्स आपको मिलते हैं वो आपको मैग्नेटिक फील मिलते हैं। वैसे ही आपको मैग्नेट इसमें मिल जाता है, तो आपको दोनों तरफ से चिपका सकते हो ये दोनों ईयरफोन। तो वीडियो शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं ऐसी रोजी वीडियो लाता रहूँगा। तो मैं ये आप देख सकते हो पीछे की तरफ कुछ स्पेसिफिकेशन हाईलाइट की गई है, तो मैंने फोकस कर लिया। तो आप देख सकते हो कि इसमें ऊपर पहले जो लिखा हुआ है, पहले मॉडल नंबर लिखा हुआ है, बाद में आपको नीचे कुछ स्पीकर का साइज़ है वो 11 mm का है। इसमें आपको जो पावर रेट है वो आपको 3 मेगावाट का आपको मिलता है, जो नॉर्मल है, ज़्यादा नहीं है कुछ। और बाकी जो इसका कलर है वो तो सेम है, आपको ब्लैक ही मिलेगा, इसमें कोई दूसरा कलर नहीं मिलेगा। इसमें प्राइस लिखी हुई है 699 यानी कि 700 रुपये, पर ये ऑफिशियली इसकी प्राइस है 500 रुपये, 499। तो ये बहुत ही अच्छा है कि 500 रुपये की प्राइस में आपको मिल रही है ईयरबड्स। तो मैं जल्दी से फटाफट से इसे अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। तो पहले जैसे ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे अच्छे एक अनबॉक्सिंग की गई है इसमें। तो आपको बॉक्सिंग में देख सकते हो यहाँ पे जो आर जैसे रियलमी के आर जो लोगो है वो लगाए हुआ है इसमें दोनों के ईयरबड्स की पीछे। और यहाँ पे कुछ कंपार्टमेंट है, यहाँ पे लिखा हुआ है प्राउड टू बी यंग। तो यहाँ पे में कंपार्टमेंट है, तो यहाँ पे आपको कुछ हम ओपन कर लेते हैं इसे। तो आपको एक लंबी वायर मिल जाती है, देख सकते हो, अच्छी लेंथ वाली। और बाद में कुछ आपको कुछ अलग साइज़ के आपको जो कान में आपको आ जाए वैसे ईयरबड अलग से आपको दी जाते हैं कवर इसके। तो वैसे ही है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको अलग अलग साइज़ के आपको ईयर जो मिल जाते हैं, जो इसके ईयरबड्स जो आपको लगाने के लिए ईयर पीस। जो इसमें आपको बताना चाहूँगा, इसमें येलो कलर का भी कवर आपको चढ़ा मिल जाता है, तो वो बहुत अच्छी बात है। आपको एक अच्छी फिनिशिंग और बिल्ड क्वालिटी आपको इसे मिल रही है। तो इसे हम साइड पे रख देते हैं। तो यहाँ पे हम ईयरबड्स है इसकी बात करें, तो मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ इसकी। तो इसकी लेंथ बहुत ही अच्छी है, क्योंकि मैंने खुद पर्सनली इसे यूज़ किया है। बहुत 1 महीना करीब हो चुका मैंने इसे यूज़ किया है। इसकी जो वायर है उसके वायर के ऊपर आपको एक कोटिंग मिल जाती है। तो आप देख सकते हो कि बहुत नज़दीक से मैंने आपको जूम करके दिखाया है कि आप देख सकते हो ऊपर प्लास्टिक की एक जाली जैसी आपको एक प्लास्टिक की आपको एक कोटिंग चढ़ाई है, जिसके कारण आपका वायर है जो आपको एक प्रकार की जो गांठ हो जाती है वैसी हो नहीं जाती। इसमें अच्छी बात ये है। तो ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ में आपको ईयरबड्स आपको मिल रहे हैं। जो नॉर्मल ईयरफोन 500 रुपये के मिलते हैं वो वैसे नहीं होते। पर हाँ, एक बात ये नोटिस करने की बात ये है कि यहाँ पे आपको सिर्फ यहाँ तक की आपको सिर्फ एक कोटिंग मिलती है। बाकी यहाँ से आपको जो दो वायर अलग अलग हो जाते हैं, वहाँ से आपको अलग अलग ये वायर आपको इसमें कोई कोटिंग आपको नहीं मिलती, ये बात ध्यान रखिएगा। तो इसमें आपको नॉर्मली वायर आपको ऊपर मिल जाती है, पर क्वालिटी अच्छी है, इसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। दूसरी मेन बात इसकी देख सकते हो कि आप इसमें दोनों तरफ आपको RR लिख कर आ रहा है, यानी कि रियलमी का जो लोगो है नया वो आपको मिल जाता है इसमें। और यहाँ पे आपको एक अलग से ईयर पीस आपको मिल जाता है, देख सकते हो ये मीडियम साइज़ है।
यहाँ पे ओपन करेंगे तो आपको देख सकते हो बहुत ही अच्छी क्वालिटी है, पर ये प्लास्टिक क्वालिटी, इसमें कोई ज़्यादा ऊपर प्लास्टिक क्वालिटी मेटल क्वालिटी नहीं है। पर बाकी कुछ कोई भी ईयरफोन आप लेंगे तो इसमें शायद आपको मेटल क्वालिटी भी आपको मिल जाए, यानी कि मेटल की बॉडी आपको मिल जा सकती है। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी क्वालिटी आपको इसमें मिल जाती है। यहाँ पे भी आपको एक वायर की तरफ आपको यहाँ पे एक प्रोटेक्शन आपको मिल जाती है, जैसे आपको वायर ब्रेक ना हो, तो ये भी क्वालिटी अच्छी है। हेडफोन जैक की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये नॉर्मल सी हेडफोन जैक है, आप देख सकते हो। यहाँ पे मैं जूम करके दिखा देता हूँ, तो ये नॉर्मल सी ही है, आपको कुछ इसमें गोल्ड प्लेटेड नहीं मिलता। बाकी के जो ईयरफोन आते हैं, यानी कि कोई भी आपको जो हेडफोन मिलते हैं तो इसमें आपको गोल्ड प्लेटेड भी कई सारे मिल जाते हैं, पर इसमें आपको नॉर्मल सा ही मिलता है, इसमें कोई ज़्यादा दिया नहीं। पर गोल्ड प्लेटेड दिया होता तो अच्छी बात है, पर इसमें प्राइस के हिसाब से ठीक है, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है। अब बात आती है इसके जो साउंड क्वालिटी, और दूसरी बात इसमें आपको कुछ एक नया फंक्शन आपको इसमें मिल जाता है, जो है ये देख सकते हो। इसमें जो बटन से आपको इसमें बटन की फंक्शनलिटी है वो क्या क्या है तो मैं बताना चाहूँगा। तो इसमें आपको एक प्लस माइनस, यानी वॉल्यूम प्लस और माइनस के लिए एक आपको बटन मिलते हैं, और एक पॉज करने के लिए बटन एक मिल जाता है। तो ये बहुत अच्छी बात है, आपको अभी तक के फंक्शन में भी आपको ऐसा मिल जाता है, पर ये फंक्शन एक अलग से आपको इसमें दे देना चाहिए था जो था ये। इसमें आपको जो मैग्नेटिक आपको मिलता है, ये अब देख सकते हो ये हो जाता है, तो वैसा आपको दे दिया होता तो इसमें भी पॉज हो सकता है, पर इसमें कुछ ऐसा दिया नहीं है। तो नॉर्मल सा ही आपका वायर कुछ ऐसा ना हो जाए, इसीलिए आपको ये दिया जा रहा है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और अब बात आती है इसकी साउंड क्वालिटी की। तो साउंड क्वालिटी की बात करो तो इसमें अच्छी साउंड क्वालिटी आपको मिल जाती है, जो एवरेज है। जो फिलहाल मैं यूज़ करता हूँ नोकिया का जो 850 का एक ईयरफोन है, उसका मैं यूज़ करता हूँ, तो इसकी क्वालिटी इससे ज़्यादा बेहतर नहीं है। पर बताना चाहूँगा ये एवरेज सा ही है, आपको 500 रुपये में आपको 500 रुपये पूरे पैसे वसूल हो जाएंगे ईयरफोन में। तो ये थी रियलमी बड्स की अनबॉक्सिंग वीडियो। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं ऐसी रोजी वीडियो लाता रहूँगा। धन्यवाद।